जय जवान जय किसान दोस्तों, संधू एग्रो फार्म के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर राजवीर सिंह संधू आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आए हैं गांव सेमली में, जो ज़िला अमरोहा में है, गजेंद्र सिंह जी के घर पर, जिन्होंने अपने घर पर ही बकरी फार्म किया हुआ है और जो पेशे से किसान हैं। तो भाई साहब, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपना परिचय दीजिए। मेरा नाम गजेंद्र सिंह और गांव सेमली है, ज़िला अमरोहा। मैंने साहब अपनी खेती के साथ साथ पशुओं के साथ साथ ये कार्य स्टार्ट किया है। मुझे लगा कि इसमें भी कुछ आमदनी का जरिया हो सकता है और मैंने साहब कुछ बरबरी नस्ल की बकरियाँ ली हैं और लोकल की मंडी से ब्रीड लिया है मैंने। कुछ मिक्स हैं, कुछ प्योर बरबरी हैं और बाज़ार में लेने से अच्छा लगा मुझे कि गांव के घूमने से बाज़ार में लिया जाए। गांव में जब जाते हैं तो लोग ये समझते हैं कि ये तो लेकर ही जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। बाज़ार में जाने के बाद जब आदमी लेकर जाता है तो सोचता है बेच के आना है, तो बाज़ार में लेने से उचित दामों में हमें माल मिल जाता है। और मैंने सभी माल जो है लोकल की मंडियों से ख़रीदा है और मुझे उचित दामों में ये माल प्राप्त हुआ है। आप पेशे से किसान हैं? जी हाँ, पेशे से किसान हूँ। मन में ये कैसे आई प्रेरणा बकरी पालन करने की? मैंने साहब देखा, मुझे लगा कि बकरी भी करके देखें और मुझे जानकारी मिली कि बकरी पालन का काम अच्छा है, करके देखो। 6 महीने से लगातार इस काम को चला रहा हूँ और अच्छा भी है और बढ़िया लगा मुझे ये काम। इससे पहले मैं मधुमक्खी का काम करता था, मधुमक्खी के बक्सों का काम करता था, मधुमक्खी का काम किया। घर में अकेला होने के नाते अब लोकल क्षेत्र में जो है मधुमक्खी में स्प्रेबाजी का सिस्टम ज़्यादा हो रहा है। कई बार बड़ी परेशानी इस विषय में आई, इसलिए बाहर जा नहीं सकते थे अकेले होने के नाते। हमने उचित समझा कि बकरी पालन का काम किया जा और मुझे बहुत लाइक आ रहा है, ये काम बहुत पसंद है। सही लगा मुझे इस काम का सिस्टम और मेरा काम बहुत ही सही चल रहा है। इस समय लगभग 30-32 बकरी मेरे पास हैं, बकरे 30-32 हैं और बढ़िया लगा साहब ये काम मुझे। जब आपने ये काम शुरू किया था तो कितने एनिमल से शुरू किया था आपने? जब ये काम मैंने शुरू किया था तो शुरू में 4-5 बच्चे लाया, उसके बाद धीरे धीरे कार्य को मैंने बढ़ाया। ये जो आपने अपना बनाया हुआ है फार्म, कितने क्षेत्र में है? ये साहब मेरा फार्म 55 बाई 80 के एरिया में, 55 फीट लंबाई 80 फीट चौड़ाई, इस क्षेत्र में मेरा ये फार्म है। कितना खर्चा आया था आपका इस पर? इस पर लगभग साहब मेरा 45,000 रुपये का खर्चा आया डॉक्टर साहब। आपने जो ये कवर किया हुआ है जी, क्या क्या लगाया आपने इसमें? मैंने डॉक्टर साहब इसके अंदर जाली लगा रखी है, जाली के बाद पिन्नी और पाल से कवर किए हुए हैं। इसमें कोई ठंड का ऐसा प्रकोप नहीं रहता। आपने जो बाउंड्री करी हुई है, बारीक वाली जाली लगाई हुई है और हरा नेट लगा हुआ है जी, बहुत अच्छा है। थोड़ा इसके बारे में बताइए। डॉक्टर साहब, हरा नेट तो ये जाली तो इसलिए लगा रखी है कि बाउंड्री के लिए बाहर ना जाए ताकि बच्चे, और हरी जाली इसलिए लगा रखी है कि थोड़ी हवा का प्रकोप कम हो। मौसम थोड़ा ठंड का है, दिन में भी थोड़ी सरद हवा चलती है तो उसे रोकता है। दर्शकों, जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ, इन्होंने अपने जो बाउंड्री की हुई है वो बारीक जाली लगाई हुई है और उसके ऊपर हरे रंग का नेट लगाया हुआ है, जो बहुत अच्छा है और बहुत सस्ता और बहुत टिका हुआ है। जैसा कि मैं आपको बोलता हूँ हर वीडियो में कि आपके पास अगर पैसा ज़्यादा है तो आप बेशक पक्की कंस्ट्रक्शन करें, नहीं तो आपको बाउंड्री के लिए इससे अच्छा कोई ऑप्शन नहीं है। एक तो जंगली जानवर नहीं आ सकता इसमें, और सांप नेवला इस तरह का कोई एनिमल नहीं आ सकता, और आपका बहुत कम खर्चे में आप इसको तैयार कर सकते हैं। आप ये बताइए, आप इन्हें सुबह क्या देते हैं, दोपहर में क्या देते हैं, रात को थोड़ा खाने का शेड्यूल बताइए आप। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें ऐसा है, सुबह को हम भुसकी छान देते हैं, थोड़ी खल देते हैं, चोकर देते हैं, चने की चूरी वगैरह देते हैं, नमक भी डालते हैं और खाने वाला सोडा भी इस्तेमाल कर देते हैं, कैल्शियम वगैरह भी उसी में डाल देते हैं। सुबह के नंबर में छानी देते हैं, दोपहर बाद केवल भुसकी यानी 2 बजे के लमसम भूस और चोकर की छान देते हैं केवल, और रात के समय में उड़द का भूसा इस्तेमाल कर रहे हैं, रात को भी दे रहे हैं फीड जी। ये हमारा इस खिलाने का तरीका है डॉक्टर साहब। आपके पास मैं देख रहा हूँ बकरे ज़्यादा हैं, बकरियाँ कम हैं जी, थोड़ा इस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए। जी, मैंने ये बकरे इसलिए लिए डॉक्टर साहब कि ईद के पर्पज़ से मैंने लिया बकरे का मामला जी। बकरी भी हैं कुछ। अब मेरा विचार ये है कि ईद पे ये बिक जाएंगे। शुरू में मेरा मानना ये है कि जानकारी कम होती है। जैसे एक आम तौर पर आ जाइए कि एक हमने भैंस पाल ली और एक हमने कटरा पाल लिया जी, तो भैंस में प्रॉब्लम ज़्यादा है क्योंकि वो ब्याह की भी कई समस्याएं बढ़ती हैं उसकी, इसलिए मैंने बकरे का काम स्टार्ट किया जी। अब धीरे धीरे मुझे काफ़ी जानकारी इनके विषय में हो चुकी है और अब मेरा विचार ये है कि मैं जो जून के महीने में
अब केवल बकरी पे काम करूँगा। कुछ मेरे पास बकरियाँ भी हैं और इसकी अपेक्षा अगर बकरी का काम किया जाए, लेकिन मेरा मानना ये है कि एकदम बकरी का काम ना करे आदमी, पहले कुछ बकरे पाले, उसकी दवाई गोली के विषय में उसकी कुछ अध्ययन आदमी को ज़रूर हो जाएगा और उसके बाद में बकरी के काम पे जावे। मानो 11 यदि बकरी ले रहा है तो आदमी पहले 2-4 बकरे 10-5 बकरे का अध्ययन कर ले, कुछ जानकारी हो जाएगी, उसके बाद उसके लिए ईजी रहेगा। और जैसा कि अब मौसम चल रहा है इस समय सर्दी का, इस मौसम में नया काम में एकदम हाथ न डालें। इसमें बड़ी प्रॉब्लम आती है। जब बच्चा आता है तो कम से कम 15 दिन बकरा बकरी आने के बाद फार्म को समझने में ले लेती है, समय लगता है, खाने में बड़ी दिक्कत आती है। कोई किसी तरह का अनाज खिला रहा, कोई कुछ खिला रहा, तो फार्म में सेट होने में कम से कम 15 दिन का समय लगता है। मान लीजिए नया बच्चा ले लिया और ठंड का मौसम है, उधर वो खा पी नहीं रहा, तो बड़ी प्रॉब्लम फार्मर के साथ आती है। जी गजेंद्र जी, मैं देख रहा हूँ आपने सीमेंट से हाथ से खुलियाँ बनाई हैं, थोड़ा इस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए। डॉक्टर साहब, ये खुलियाँ हमने हाथ से बनाई हैं, बहुत ही कम लागत में ये तैयार हुई हैं। इनके अंदर बारीक वाला तार डाले हुए हैं, थोड़ा सीमेंट बजरपुर से तैयार की हैं, मैंने स्वयं तैयार की हैं, बहुत ही कम लागत में। यदि हम लोहे वाली खुलियाँ लाते, वैसी लाते, बहुत ही महंगी पड़ती। कोई भी आदमी किसान अगर ऐसा करना चाहता है तो बहुत ही कम लागत में खुली तैयार हो जाएंगी और हम देखते हैं कि कम लागत में ही तैयार करना चाहिए फार्म का काम। इसीलिए डॉक्टर साहब हमने ये अपने स्वयं बना कर और बहुत बढ़िया, इसमें बहुत आराम से बढ़िया खाती है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है और कम लागत में ये हमारी खोर तैयार हुई है। हमारी इस वीडियो को किसान भाई और बेरोजगार युवा भी देख रहे हैं जी, तो आप उनसे क्या कहना चाहेंगे? किसान आदमी के लिए तो ये काम मुझे बहुत ही बेटर लगा। 4 पशु बानों और हैं आदमी के पास, अंदर मेरे पास भैंसें भी हैं, गाय भी हैं और उसी के साथ साथ ये काम बहुत अच्छा चल रहा है। हम भी इसमें सहयोग कर देते हैं, एक बार को बच्चे भी इसमें सहयोग करते हैं। चारा ला रहे हैं, उसकी व्यवस्था पशु के लिए कर रहे हैं तो इसके लिए भी हो जाती है। कोई ज़्यादा बड़ी मेहनत का काम ये नहीं है कि साहब इसमें बिल्कुल निराधार लगना ही है आदमी को। सुबह शाम अपने समय से देख लो, चारा पानी समय पर डाल लो, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। किसान आदमी यदि इस काम को इसके अपने पशुओं के साथ कर रहा है तो बहुत ही बेटर काम है मेरी निगाह में। डॉक्टर साहब जी, डॉक्टर साहब एक चीज़ और कहना चाहूँगा मैं, जैसे कोई आदमी नौकरी कर रहा है और वो इस काम को करना चाह रहा, वो इस अपनी नौकरी छोड़ के इस काम में ना आवे। यदि घर में कोई छोटा भाई या माता पिता इस काबिल हैं कि कर सकते हैं, उन्हें इस काम को कराएं। नौकरी छोड़ के इस काम में आना ज़्यादा समझदारी का काम नहीं है। घर पे यदि हाँ कोई बेरोजगार है उसके लिए ये काम बेटर है। किसान है, किसान के लिए बेटर है। पशु पल रहे हैं, उसके साथ में एक्स्ट्रा चल रहा है, जो भी अर्निंग हो रही है इससे हो जाएगी किसान को पशुओं के साथ। उसी के बच्चे खुचे पे भी काम चल जाएगा। मान लीजिए यदि कुछ बच रहे आप भैंसों का कुछ और है तो इसको उसके साथ बकरी भी हमारी यूज में ले लेती है आराम से, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यदि नया आदमी नौकरी छोड़ने के बाद इस काम में आता है तो वो ज़्यादा सूटेबल नहीं है। बेरोजगार आदमी इस काम में लगे, किसान आदमी इस काम में लगे, 4 पशु और पाल लें, कुछ बकरियां पाल लें, काम फिट हो जाएगा, काम सही रहेगा। दर्शकों मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। गजेंद्र जी ने अपने घर पर काम शुरू किया बकरी पालन का। ये किसान हैं, ना तो इन्हें चारा मशीन अलग से लानी, चारा इनके घर का है और इन्होंने खुरलियाँ भी अपने हाथ से बनाई हैं जो कि बहुत कम कीमत में तैयार हुई हैं। तो आप भी इस मॉडल को अपना सकते हैं। तो ये थे हमारे साथ में गजेंद्र जी, जिन्होंने आपको बकरी पालन के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।